अगर मैं इस ट्रैक्टर का ये वाला टायर निकाल दूं, क्या उसके बाद भी ट्रैक्टर चलेगा? नहीं चलेगा। नहीं चलेगा। किस चीज को लगता है चलेगा, किसको लगता है नहीं चलेगा? भाई सारे लोग कह रहे हैं कि नहीं चलेगा, चलो इस चीज का पता करते हैं। खोलो चल, बोलो फटाफट। अगर हम वो दूसरा वाला टायर भी खोलते तभी क्या तो भी चलेगा? चलेगा।